आपकी समातों को गजल का वो हसीन तोहफा देने जा रहा हूं जिसे सुनने के बाद जिसके अशार को आप बरसों तक याद रखेंगे। लेकिन एक वादा ये चाहता हूं कि जिस शायर को मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं उन्हें उस हसास समातों की जरूरत है जो गुलाब की पंखड़ी पर गिरने वाले शबनम के कतरों की मौसिकी को महसूस कर सके। अगर ये समातें आपने मोहतरम फहीम जोगापुरी को दे दी तो आप अपनी किस्मत पर नाज करेंगे। इन चार मिसरों के साथ मैं इन चार मिसरों के साथ उन्हें जहमत कलाम दे रहा हूं कि रंगीन बहारों के जमाने न रहेंगे, रंगीन बहारों के जमाने न रहेंगे, आ जाओ कि ये ख्वाब सुहाने न रहेंगे और तहजीब और तमद्दुन का निशा तक न मिलेगा बस्ती में अगर लोग पुराने न रहेंगे। उनके फन की बुलंदी और उनकी इल्म की बुलंदी की बुनियाद पर मैंने उन्हें बुजुर्गा है। बहुत ही अदब और एहतराम के साथ मोहतरम फहीम जोगापुरी से मैं मुल्तमिस हूं कि वो आए और अपने कलाम की बुलंदी से हम सबको करीब तर करें। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब उस्मान रौली साहब, जनाब इम्तियाज़ समर साहब को उनकी किताब लफ्ज़ों का समर के लिए बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूं और दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला उनके कलम को और जुलानी अता करे। मतला समाज फरमाए जफर भाई, जब भी तितली उदास रहती है, हाँ जब भी तितली उदास रहती है फूल के आसपास रहती है। अरे वाह वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, अरे वाह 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 वाह, क्या सलीके, क्या क्या सहल पसंदी और क्या खूबसूरत शेर पापा। जब भी तितली उदास रहती है फूल के आसपास रहती है, एक उदासी हमारे बिस्तर पर रात भर बेलिबास रहती है। आए है पापा, जब भी तितली उदास रहती है फूल के आसपास रहती है, फूल के आसपास रहती है, एक उदासी हमारे बिस्तर पर रात भर बेलिबास रहती है। वाह, रात भर बेलिबास रहती है, यूं जरूरत है आपकी मुझको, यूं जरूरत है आपकी मुझको, यूं जरूरत है आपकी मुझको, जिसमें जैसे सांस रहती है। यूं जरूरत है आपकी मुझको जिसमें जैसे सांस रहती है, जिसमें जैसे सांस रहती है। एक मतला एक शेर, वाकिफ कहां जमाना हमारी उड़ान से, वाकिफ कहां जमाना हमारी उड़ान से, वाकिफ कहां जमाना हमारी उड़ान थे, उड़ान से वो और थे जो हार गए आसमान से। वाह, वाकिफ कहां जमाना हमारी उड़ान से, वो और थे जो हार गए आसमान से। और शेर बतौर खास, किरदार देखना है तो सूरत न देखिए, किरदार देखना है तो सूरत न देखिए, तो सूरत न देखिए, मिलता नहीं जमी का पता आसमान से। बाबा बाबा, जिंदाबाद जिंदाबाद, बाबा बाबा, किरदार देखना है तो सूरत न देखिए, मिलता नहीं जमी का पता आसमान से। और एक मतला और एक शेर के, भंवर चुप है समंदर बोलता है, भंवर चुप है समंदर बोलता है, कहीं कुछ है ये मंजर बोलता है, भंवर चुप है समंदर बोलता है, कहीं कुछ है ये मंजर बोलता है। और शेर बतौर खास, जुबां वालों खामोशी खुदकुशी है, जुबा वालों खामोशी खुदकुशी है, जुबा चुप हो तो खंजर बोलता है। बहुत अच्छे भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद, क्या कहने। जुबा वालों खामोशी खुदकुशी है, जुबा चुप हो तो खंजर बोलता है। और इसी कबील के चार अशआर देखें कि चुल्लू में भर के देख न गागर उठा के देख, पीने का जर्फ है तो समंदर उठा के देख, चुल्लू में भर के देख
न गागर उठा के देख, पीने का जर्फ है तो समंदर उठा के देख, और खंजर पे तुझको नाज तो सर पर मुझे गुरूर, खंजर पे तुझको नाज तो सर पर मुझे गुरूर, मैं सर उठा रहा हूं तू खंजर उठा के देख। चुल्लू में भर के देख न गागर उठा के देख, चुल्लू में भर के देख न गागर उठा के देख, पीने का जर्फ है तो समंदर उठा के देख, और खंजर पे तुझको नाज तो सर पर मुझे गुरूर, मैं सर उठा रहा हूं तू खंजर उठा के देख, मैं सर उठा रहा हूं तू खंजर उठा के देख। और एक मतला एक शेर के, शाम खामोश है उस्मान भाई बतौर खास, शाम खामोश है पेड़ों पर उजाला कम है, शाम खामोश है पेड़ों पे उजाला कम है, लौट आए हैं सभी एक परिंदा कम है। अरे वाह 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 वाह, अरे क्या नाजुक सा शेर दिया जिंदाबाद। शाम खामोश है पेड़ों पर उजाला कम है, लौट आए हैं सभी एक परिंदा कम है, एक परिंदा कम है। और ये शेर बतौर खास इम्तियाज समर साहब की तरफ से आप तमामी हजरात की नजर करता हूं कि अपने मेहमान को पलकों पे बिठा लेती है, अपने मेहमान को पलकों पे बिठा लेती है, शेर बतौर खास के अपने मेहमान को पलकों पे बिठा लेती है, मुफलिसी जानती है घर में बिछौना कम है। शाम खामोश है पेड़ों पर उजाला कम है, लौट आए हैं सभी एक परिंदा कम है, और अपने मेहमान को पलकों पर बिठा लेती है, मुफलिसी जानती है घर में बिछौना कम है, मुफलिसी जानती है घर में बिछौना कम है। और आखिरी दो तीन अशार, उसके बाद एक गजल, हो गए वक्त की आंखों में पुराने हम भी, हो गए वक्त की आंखों में पुराने हम भी, हो गए वक्त की आंखों में पुराने हम भी, वरना ख्वाबों को बनाते थे फसाने हम भी। अरे बाबा, हो गए वक्त की आंखों में पुराने हम भी, वरना ख्वाबों को बनाते थे फसाने हम भी। और शेर देखिए कि ये तो अच्छा हुआ बादल ने मुझे रोक लिया, ये तो अच्छा हुआ बादल ने मुझे रोक लिया, वरना निकले थे समंदर को जलाने हम भी। अरे बाबा, ये तो अच्छा हुआ बादल ने हमें रोक लिया, वरना निकले थे समंदर को जलाने हम भी। और वाकया ये है कि ठोकर पे लगी है ठोकर, वाकया ये है कि ठोकर पे लगी है ठोकर, हादसा ये है कि बनते थे सियाने हम भी। वाकया ये है कि ठोकर पे लगी है ठोकर, हादसा ये है कि बनते थे सियाने हम भी, और उड़ के आते थे परिंदे के तमाशा देखे, उड़ के आते थे परिंदे के तमाशा देखे, जिस जमाने में लगाते थे निशाने हम भी, जिस जमाने में लगाते थे निशाने हम भी, साथ रहने साथ रहती नहीं, साथ रहती नहीं ताउम्र कोई भी खुशबू, साथ रहती नहीं ताउम्र कोई भी खुशबू, बात सच्ची थी मगर बात न माने हम भी। और एक गजल के चार पांच अशआर आखिरी, मतलब देखे के जिस कबूतर को तुमने मारा था, जफर भाई, जिस कबूतर को तुमने मारा था वो मोहब्बत का इस्तियारा था, जिस कबूतर को तुमने मारा था वो मोहब्बत का इस्तियारा था, अजनबी शहर की उदासी में,
गजल का शेर देखें कि अजनबी शहर की उदासी में दिल ने तुमको बहुत पुकारा था। अजनबी शहर की उदासी में दिल ने तुमको बहुत पुकारा था, और डूबना था मुझे सो डूब गया, डूबना था मुझे सो डूब गया, वरना नजदीक ही किनारा था। डूबना था मुझे सो डूब गया, वरना नजदीक ही देखिए वो बेसहारा मुझे वो छोड़ गया। आरजू साहब चाय कम शेर ज्यादा। बेसहारा मुझे वो छोड़ गया, बेसहारा मुझे वो छोड़ गया जो मेरा आखिरी सहारा था। बेसहारा मुझे वो छोड़ गया जो मेरा आखिरी सहारा था। और शेर देखिए कि उससे बढ़कर न था कोई दुश्मन, उससे बढ़कर न था कोई दुश्मन, और वो दोस्त भी हमारा था। उससे बढ़कर न था कोई दुश्मन और वो दोस्त भी हमारा था। और शेर देखिए कि बहुत नाजुक शेर है कि मुड़ के चलते हुए दमे रुखसत, मुड़ के चलते हुए दमे रुखसत, उसकी आंखों में कुछ इशारा था। मुड़ के चलते हुए दमे रुखसत, उसकी आंखों में कुछ इशारा था। और जिंदगी जब करीब आई फहीम, वो नजारा भी क्या नजारा था।